moving on to some other stories that we're tracking. The Enforcement Directorate is currently, as we speak, conducting searches in the illegal cough syrup case at 25 premises related to the main accused Shubham Jaiswal, associates Alok Singh, Amit Singh and other cough syrup manufacturers who fraudulently provided supplies of cough syrup for illegal trading, and CA Vishnu Agarwal in Lucknow, Varanasi, Jaunpur, Saharanpur, Uttar Pradesh, Ranchi, Jharkhand and Ahmedabad, Gujarat as well. The searches are started at 7:30 a.m. this morning is what the officials have to say. Major details now coming in. The ED almost after 1.5 months after the cases of poison of cough syrup was reported here in India from several states. The ED is now conducting raids. Raghavendra is joining us live on the broadcast. For more details, Raghavendra, please share what you have about the latest. कहाँ searches हो रहे हैं और किन-किन लोगों पे ये searches किए जा रहे हैं? बिल्कुल, देखिए उत्तर प्रदेश सहित देश भर के 25 ठिकानों पर आज ईडी की रेड है। ईडी ने बहुत सारी फील्डिंग्स करने के बाद यह रेड डाली है। उत्तर प्रदेश में कई जगहों पर रेड डाली जा रही है और एक लखनऊ यानी सुल्तानपुर रोड पर आप देख सकते हैं, मैं खुद जो एसटीएफ से बर्खास्त सिपाही आलोक सिंह उसके घर पे हूँ। देखिए आलीशान मकान है, ये बहुत ही बड़ा एक मकान है जो आलोक सिंह का है, जिसका नाम आ रहा है चूंकि एसटीएफ से निकलने के बाद उसने कंपनी बनाई और इस पूरे कारोबार में यानी कि नशीली जो ये कफ सिरप है उस धंधे में ये लग गया है। आप देखिए किस तरह से उसने अपना पूरा रसूख बनाया है। यहाँ ईडी की टीम ऑलरेडी बैठी हुई है। सुबह 7 या 7:30 बजे से ईडी की टीम यहाँ पहुँच गई है। देखिए साथ में फोर्स भी है। आप देख सकते हैं किस तरह वेपन के साथ यहाँ पर गेट पर यहाँ पर फोर्स खड़ी हुई है। आप देख सकते हैं कि फोर्स भी है और फोर्स कई अलग अलग जगहों पर इस तरह से ऐसे खड़ी हुई है और यह ईडी की छापेमारी चल रही है। और इसी तरह का दृश्य लगभग 25 ठिकानों पर, सिर्फ उत्तर प्रदेश ही नहीं, उत्तर प्रदेश तो ही साथ ही रांची भी है और उत्तर प्रदेश अगर अन्य हिस्सों की अगर हम बात करें तो सहारनपुर है, जौनपुर है, वाराणसी है और लखनऊ है। तो ये उत्तर प्रदेश हो गया, बाहर भी है। चूंकि ये जो पूरा नेक्सस है, ये जो नशीली कफ सिरप है, इसका जो पूरा रैकेट है सिर्फ भारत तक ही सीमित नहीं है। कहा जा रहा है नेपाल, बांग्लादेश, उसके रास्ते दुबई तक जाती थी। तो इस तरह से पूरा रैकेट था। जहां जहां छापेमारी हुई है, करोड़ों की क्वांटिटी में ये पूरी सामग्री मिली है। यूं तो ये जो कफ सिरप होती है बच्चों की जान बचाने के लिए, लोगों की जान बचाने के लिए होती है, लेकिन इसका इस्तेमाल पूरी तरह से नशे के लिए किया जाता था। कोडीन युक्त ये जो सिरप थी, इसमें काफी लोग इन्वॉल्व थे। बहुत सारे लोगों ने अपना रसूख बना लिया है। एक एक यूनिट जो 100-150 रुपए की मिलती है उसको 1000-2000 रुपए में उसको बेचा गया है, उसकी तस्करी हुई है। यहाँ पे जबरदस्त मुनाफाखोरी की गई है, मुनाफा कमाया गया है जिसका गवर्नमेंट को कुछ पता नहीं है। गवर्नमेंट को न पैसा मिला है न टैक्स मिला है, मनमानी की गई है। उस पे जो इसका डेट क्या है, जैसे कि मैन्युफैक्चरिंग डेट, एक्सपायरी डेट, कुछ नहीं, नए नए उसमें स्टिकर्स लगा के उसका दोहन किया गया है। तो इस तरह का जो पूरा व्यापार हुआ उसका एक उदाहरण यहाँ दिख रहा है। आप देखिए ये उदाहरण ही है कि एक एसटीएफ का सामान्य सिपाही जो बर्खास्त हो चुका है अपने कैरेक्टर के कारण, और उसने देखिए किस तरह से अपना रसूख बनाया है। ये जो हवेली दिख रही है, ये जो पूरा लग्जरी जो आवास दिख रहा है, आलीशान जो मकान दिख रहा है, किसी राजा महाराजाओं से कम नहीं है। यहाँ पर देखिए कि किस तरह से आप देखिए काफी मजबूत ये जो गेट है, ये गेट बना है। फ्रंट देखिए और पूरा जो ये प्रांगण है आप इसको देखिए। तो इस तरह का जो प्रांगण है, कहीं ना कहीं ये जो नशीली कफ कोडीन युक्त जो ये सिरप है इसी से ही कमाया गया है, इसी से ही। अब इसका पूरा आकलन चूंकि ईडी करेगी, इस पूरे मामले में एसआईटी अलग गठित की गई है, उत्तर प्रदेश की पुलिस अलग जांच कर रही है, एसटीएफ अलग जांच कर रही है। अब इसमें जो ईडी का इन्वॉल्वमेंट है वो काफी महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये अभी सरकार ने अपना पक्ष रखा था। सरकार ने कहा था कि इस कफ सिरप से एक भी जान नहीं गई है उत्तर प्रदेश में। तो मामला आता है जब जान नहीं गया है तो दूसरा मामला क्या बनता है? दूसरा मामला यह बनता है कि जो ये मुनाफा जो इससे वसूला गया है, यानी कि जान बचाने वाली जो कफ सिरप है, लोगों के स्वास्थ्य को ठीक करने वाली जो कफ सिरप है, उसको नशे के रूप में यूज किया जाता था। इसमें कोडीन युक्त यानी नशा युक्त ये जो सिरप थी, ये 100 रुपए की सिरप, ये क्या हजारों रुपए यूनिट्स में इसको बेची गई है। एक एक सीसी या जो इसकी जो अन्य तरह की जो दवाएं हैं उसको 1000-1000, 2-2000 रुपए में क्वांटिटी में उसको बेचा गया है। तो ये जो पैसा कमाया गया है, ये जो इससे जो पूरा अवैध धन जो अर्जित किया गया है, उन्हीं चीज का उसी हवाले को पूरे रैकेट को ईडी कहीं न कहीं समझना चाहती है। बिल्कुल राघवेंद्र जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपको हमारे साथ जानकारी शेयर करने के लिए। मूविंग ऑन लेडीज एंड जेंटलमैन, सर्च ऑपरेशंस आर कंटिन्यूइंग फॉर द सेकंड consecutive day along the Indo-Pakistan international border in Samba district as forces intensify crackdown on suspected terror routes ahead of the snowfall in upper reaches. Here's a report filed by my colleague